ईजीएस्ट और कूलेस्ट DIY फ्रिज मैग्नेट। तो आज हम बनाएंगे वो डिज़ाइन जिससे मेरे सोशल मीडिया वर्ल्ड की शुरुआत हुई थी। गेस फेसबुक। एज यूजुअल इसे बनाने के लिए हम यूज़ करेंगे क्ले का, सपोर्ट करेंगे कार्डबोर्ड से और लास्ट में अटैच कर देंगे एक मैग्नेट। वैसे आपके सोशल मीडिया जर्नी की शुरुआत किस ऐप से हुई थी? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। इस तरीके की कूल, इंटरेस्टिंग और हटके वीडियोस बनाना मुझे बहुत अच्छा लगता है। और देखिए कितना जल्दी रेडी हो गया है हमारा DIY फेसबुक फ्रिज मैग्नेट। कैसा लगा आपको? ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। हैप्पी क्रिएटिंग।